उमा शंकर भाई प्लीज पिकअप द कॉल। उमा शंकर जी आपका फ़ोन आया है, प्लीज़ अपना फ़ोन को रिसीव करिए और बात करिए। उमा शंकर जी बहुत ही ज़रूरी बात करनी है, प्लीज़ अपना फ़ोन को रिसीव करिए और बात करिए। प्लीज़ पिकअप द कॉल उमा शंकर जी, प्लीज़ पिकअप द कॉल। अर्जेंट बात करनी है आपसे, प्लीज़ अपना फ़ोन को रिसीव करिए और बात करिए। आपका घर की कुछ कार्य से बात करिए।